1 किलोमीटर। ये महात्मा देख सकते हो दोस्तों, मेट्रो देखी नहीं होगी आपने, पहली बार देख रहे होंगे मेरे ब्लॉग में। बहुत दूर दूर देख सकते हो पीछे अपाची के पीछे। गाइस दिल्ली कैंट हमने क्रॉस कर लिया है। क्रॉस करने के बाद हम आ गए हैं गोवा। एक सेकंड रुकिएगा, मैं बताता हूँ मैप देख के। महात्मा गांधी रोड फॉर 1 किलोमीटर। ये महात्मा गांधी रोड है। 1 किलोमीटर तक हमें से वो अच्छी तस्वीर लगा रखी है, बट इंडियन की नहीं है, फॉरेनर की है। देख रहे हो, बाहर देश की लगा रखी है, बैनर लगा रखे हैं। ये फ्लाईओवर छोड़ना पड़ेगा हमें। कहाँ है? फ्लाईओवर छोड़ना पड़ेगा। इसके बाद है पंजाबी बाग। अच्छा नहीं, फ्लाईओवर पर ही चढ़ना है अभी तो। अभी 1 किलोमीटर तक और कंप्लीट करना पड़ेगा। 1.5 किलोमीटर तक और अभी चलानी पड़ेगी हमें यहाँ तक, महात्मा गांधी रोड पे। इसे कहते हैं महात्मा गांधी रोड फ्लाईओवर। देख सकते हो दोस्तों, मेट्रो देखी नहीं होगी आपने, पहली बार देख रहे होंगे मेरे ब्लॉग में। काफ़ी लंबा ब्लॉग हो जाता है, क्योंकि यही है ना, मोटो ब्लॉग में ऐसी चीज़ रहती है। रोड कंडीशन दिखाओ, रास्ते दिखाओ। हम स्टार्ट हुए थे यानी मैं गुड़गांव से दिल्ली कैंट, धोला कुआं से दिल्ली कैंट से ये महात्मा गांधी रोड फ्लाईओवर, ये पूरा ले लिया। पंजाबी बाग हमने क्रॉस कर लिया। तो ये चीज़ें हैं, ये रास्ते हैं। और अभी भी हमें आधा घंटा लगेगा पहुँचने में। देख सकते हो ग्राउंड कितना बढ़िया है। अभी भी फ्लाईओवर पर ही चलना है कंटिन्यू। 1.5 किलोमीटर दिखा रहा है तो अभी। हाफ किलोमीटर। दिल्ली तरफ रोड अच्छी है, ज़्यादा उबड़ खाबड़ नहीं है।
आजाद कुछ। अभी तो हमें फ्लाईओवर ही लेना है, फ्लाईओवर से ही चलना है। सही है, फ्लाईओवर जाएंगे तो। थ्री किलोमीटर। महात्मा गांधी रोड 3 किलोमीटर। दो किलोमीटर तक इसी रोड पे चलना है हमें। उसके बाद कूड़े का ढेर आएगा। कूड़े का बड़ा सा ढेर आएगा। इंडिकेटर दे रहा है, साइड मुड़ेगा। दोनों इंडिकेटर दे रहे हैं, साइड मुड़ेंगे। तो एक दूसरे में क्रैश होते हुए बच गया। ये लड़की चला रही थी। हमें तो फ्लाईओवर चलना है। तो पुल के नीचे से जाते हुए हम पुल बहुत दूर दूर पड़ रहा है। IBST कश्मीरी गेट। अभी तो हमें सेम ही रास्ते चलना है। आओ एक और पुल के नीचे से। अंडरपास है सर ये। देख सकते हो पीछे अपाची के पीछे लाइट लगी हुई। फ्लाईओवर जाना पड़ेगा हमें।